नमस्कार, मैं हूं पल्लवी झा। आप देख रहे हैं संजीवनी, एक ऐसा शो जहां हर रोज होती है आपकी सेहत की बात डॉक्टर प्रताप चौहान के साथ। आज आपके लिए संजीवनी में कुछ खास है और वो क्या है, चलिए देखते हैं। अगर आप भी उनमें से हैं जो कई महीनों से या कई सालों से दवाइयां खा रहे हैं, लेकिन न रोग खत्म हो रहा है, न तकलीफ कम हो रही है और ना ही आराम मिल रहा है, तो घबराएं नहीं। 88 60 10 40 40 यानी 8860104040 पर फोन करें और मुझसे अपनी सेहत की बात करें। आज संजीवनी में डॉक्टर चौहान सीधे उन कॉलर्स से बात करेंगे जो हर दिन सेहत के नंबर यानी 8860104040 पर फोन करते हैं और अपनी सेहत की बात करना चाहते हैं। आज संजीवनी का ये एपिसोड खास हमारे कॉलर्स को डेडिकेटेड है जो आयुर्वेद से जुड़ना चाहते हैं, सेहत का साथ पाना चाहते हैं। तो देर ना करें और सेहत के नंबर पर फौरन फोन करें, क्योंकि आज एक या दो नहीं बल्कि कई कॉलर्स कर पाएंगे अपनी सेहत की बात सीधे डॉक्टर प्रताप चौहान से। डॉक्टर चौहान, बहुत बहुत स्वागत है। थैंक यू वेरी मच। और इस सेहत के खास प्रोग्राम में पहली कॉल भी आ चुकी है। जी, विनय है गाजियाबाद से। आइए सीधे उनका रुख करते हैं। विनय, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल करिए, क्या दिक्कत और क्या परेशानी हो रही है? हाँ जी सर, मुझे सोराइसिस की प्रॉब्लम है सर। अच्छा, कितने साल से है प्रॉब्लम? लगभग सर ये 2-2.5 साल से है सर। देखो, सोराइसिस की जो प्रॉब्लम है, अगर डायग्नोज हो चुकी है ऑलरेडी तो थोड़ा सा सीरियस हो जाइए, क्योंकि ये रोग बहुत सरल नहीं है। बहुत डिफ़िकल्टी से ये रोग का इलाज होता है। हमारे यहाँ तो 4 एक्सपर्ट आपके साथ काम करते हैं। हमने एक पूरा प्रोटोकॉल बनाया है जिसमें हमारे आयुर्वेदिक डॉक्टर एक माइंड वेलबींग इसलिए कि बहुत सारे लोगों का ये सोराइसिस या स्किन की प्रॉब्लम्स का कनेक्शन उनके माइंड से होता है, स्ट्रेस से होता है। साथ में न्यूट्रिशन का बहुत बड़ा रोल है, तो एक प्रॉपर न्यूट्रिशनिस्ट आपके साथ काम करते हैं। और चौथा जो है योगाचार्य हमारे रहते हैं। बहुत बढ़िया एक प्रोटोकॉल है, पूरा स्किन ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल के तहत ये आता है। और इसमें हमने कुछ विशेष औषधियाँ बनाई हैं, काफ़ी रिसर्च करके जो हमारे शास्त्र में लिखी हैं। जो 18 प्रकार के जो स्किन डिजीज़ लिखे हैं उनमें से जो एक सोराइसिस जैसा जो कंपेरेटिव डिजीज़ है उसको लेकर के हम इसका उपचार करते हैं। बहुत अच्छे रिजल्ट है। मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको कि इसमें कोई घरेलू नुस्खा कोई काम करने वाला नहीं है। सीधा आपको हमारे यहाँ संपर्क करना है और उनको बोलना है स्किन ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल में एनरोल करना है मेरे को। दवाई से केवल मत लीजिए, प्रोटोकॉल में एनरोल कर लीजिए। दूसरी चीज़, इसमें नारियल का तेल लगाना शुरू करिए। पित्त के साथ इसका संबंध रहता है। कोई भी गर्म तासीर वाली चीज़ें, खट्टी चीज़ें बहुत ज़्यादा जो हीट पैदा करती हैं बॉडी में, चाहे वो लाइफस्टाइल रिलेटेड है चाहे डाइट है, उसको तुरंत बंद करिए। बहुत ही आपको सीरियसली इसमें काम करना पड़ेगा, थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, तभी रिजल्ट मिलते हैं। बहुत हल्के में मत लीजिए इसको। और इस बीच एक और कॉलर जुड़ गए हैं हमारे साथ। मनीष हैं शिमला से। जी मनीष जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल करिए। नमस्कार। नमस्कार जी। जैसे कि मेरे में कब्ज होता है सर, मैं यहाँ पे 5 साल से कब्ज है। अच्छा, कब्ज मतलब मोशन क्लियर नहीं होता? नहीं, मेरी मोशन क्लियर नहीं होता था। अच्छा, देखो, कब्ज का जो है ना कई कारण होते हैं। आयुर्वेद में तो हम कई बार आपको समझा चुके हैं कि अगर ड्राई स्टूल होगा, हार्ड स्टूल होगा तो वात का प्रकोप है। अगर जो है स्टूल आपका हल्का सा लूज होगा, उसमें अनडाइजेस्टेड फूड है, तो पित्त का प्रकोप होगा। और अगर आम आ रहा है, म्यूकस जा रहा है, तो कफ का प्रकोप होगा। क्योंकि हम आपको ये बार बार ये समझाते हैं कि आयुर्वेद केवल एक चूर्ण नहीं है कि एक चूर्ण खाएं पेट साफ हो गया बस आप प्रसन्न हो गए। ऐसा नहीं आयुर्वेद है। आयुर्वेद आपकी रोग की जड़ तक जाता है। ठीक है, ये चूर्ण वगैरह लैक्सेटिव जो आप लेते हो उससे रिलीफ मिलता है टेम्परेरी, वो ठीक है, उसमें कोई हर्ज नहीं। हम भी लोग देते हैं ऐसी दवाइयाँ, लेकिन क्योंकि हमें रोग की जड़ तक पहुँच करके उसका इलाज करना है, इसलिए एक बार डॉक्टर से बात करनी पड़ती है। ऐसे तो त्रिफला चूर्ण है, हमारा मुक्ति चूर्ण है, या फिर आपके काली हरड़ मिलती है बाज़ार में बहुत आसानी से। काली हरड़ को घी में भून के उसका चूर्ण बना लीजिए। ये पेट साफ़ करने वाली चीज़ें हैं, बहुत आसानी से पेट साफ इनसे हो जाएगा। लेकिन वजह क्या है, अपच है या किसी दोष का प्रकोप है, उसको भी बैलेंस करना पड़ेगा, तब जा कर के आपकी ये जो कब्ज़ की शिकायत है ये दूर होगी। और इसलिए हम जो है आपसे निवेदन बार बार यही करते हैं कि जब भी आप जो है किसी भी रोग का आयुर्वेदिक उपचार करें तो केवल जो प्रोडक्ट्स आपको दिखाई देते हैं बाज़ार में उन्हीं से काम नहीं चलेगा। आपको एक रजिस्टर्ड या क्वालिफाइड आयुर्वेदिक डॉक्टर से अवश्य कंसल्टेशन लेना चाहिए। और वो जो आपको दवाइयाँ लिख करके देते हैं बना करके पर्सनलाइज्ड, वही है असली आयुर्वेद।
तो आज मौका है आपके पास सीधे डॉक्टर चौहान से अपनी सेहत की बात करने का। तो इस मौके को जाने ना दें और देश के जाने माने आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर चौहान से सीधे 8860104040 पर कॉल करके बात करें। और इस बीच एक हमारे साथ कॉलर जुड़े हैं, अभिषेक है महाराष्ट्र से। जी अभिषेक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल करिए, डॉक्टर चौहान आपके सवालों के उत्तर देंगे। गुड आफ्टरनून सर। जी नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं सर ठीक हूँ। मेरे ना बॉडी में ना बहुत ज्यादा मतलब एलर्जी सी रहती है कुछ दिन से नहाने के बाद। अच्छा, नहाने के बाद होती है एलर्जी? या फिर मैं जैसे कि मैं मतलब थोड़ा सा भी धूप में जाता हूँ ना तब भी ऐसा लगता है चींटियां काट रही पूरी बॉडी पे। हाँ नहीं, देखिए इस तरह की जो एलर्जी होती है स्किन वाली, उसका मूल कारण तो गर्मी होता है, पित्त होता है। उसमें कई बार खुजली होती है, खारिश होती है, चींटियां काट रही हैं, या फिर जो कई लोगों को रैशेज निकल आते हैं, दाने निकल आते हैं। नीम का प्रयोग अवश्य करना चाहिए आपको। नीम के पत्ते पानी में उबालकर उससे स्नान भी कर सकते हैं और नीम के पत्ते आप चबा करके भी खा सकते हैं। साथ में आपको चाय, कॉफ़ी, मिर्च मसाला, तीखी चटनी, जो गर्म तासीर वाली चीज़ें हैं, उनको कुछ दिन के लिए बिल्कुल बंद करिए और बहुत अच्छा रहेगा। आप नारियल पानी पिएं, नींबू पानी पिएं, या फिर सत्तू पिएं, ठंडाई पिएं। ये कूलिंग वाली चीज़ें जो हैं उनका सेवन करिए। उससे भी आपको कम से कम 10-15% फ़र्क तो आपके खाने पान चेंज करने से ही पड़ जाएगा। लेकिन क्योंकि रोग आ चुका है शरीर में, तो उसका उपचार भी करना पड़ेगा। और उपचार करने का एक ही तरीका आपके पास है, वो है जीवा का सेहत का नंबर 8860104040, जिसको कि बार बार हम लिखते रहते हैं आपके सामने। इसको नोट कर लीजिए, अपने फ़ोन में सेव कर लीजिए। जब भी कोई समस्या हो किसी भी तरह की, तुरंत कॉल करिए। हमारे डॉक्टर्स आपके लिए हाजिर हैं, आपसे बात करेंगे और आपको आयुर्वेदिक उपचार बताएंगे। और अब हमारे साथ जुड़ गए हैं दिनेश महाराष्ट्र से। आइए उनका रुख कर लेते हैं। दिनेश, बहुत बहुत स्वागत आपका। सवाल करिए। जी नमस्कार। और मेरे को नमस्कार काफी समय से ना खांसी की समस्या है। 1 महीना हो गया, मैंने होम्योपैथिक दवाई ली थी लेकिन उससे मेरे को कुछ फायदा नहीं देखने को मिला। देखिए खांसी जो है ना, आजकल मैं देख रहा हूँ बहुत लंबी खांसी चल रही है लोगों को। किसी को 2 महीने 3 महीने सूखी खांसी होती है। तो आपको थोड़ा सा ध्यान करना है कि केवल आप गोली खाते जाएं या कोई सिरप पी लिया तो उससे कई बार उससे आराम ही नहीं आ रहा है। तो देखिए, क्या अगर सूखी खांसी है तो कम से कम आपको इतना समझ आ गया कि वहाँ थोड़ा लुब्रिकेशन चाहिए। तो हम तो कई बार ही कहते हैं कि आप जो दवाई लेते हैं, जैसे मुलेठी का पाउडर है, आपको मिल जाएगा। मुलेठी के पाउडर को घी में मिला के ले लीजिए, उससे तुरंत लाभ मिलेगा आपको। दूसरा जो ये गला है, फेफड़े हैं, यहाँ पर थोड़ा तेल लगाइए, मालिश करिए, थोड़ा स्टीमिंग करिए। डॉक्टर भी आपको बोलते हैं आजकल नेबुलाइज करिए, भाप लीजिए। हम तो कह रहे हैं लंग्स में थोड़ा भाप लगेगा, तेल लगेगा, तो थोड़ा वहाँ जो सूखा हुआ बलगम है वो पिघल जाएगा तो खांसी ठीक होगी, क्योंकि वो बाहर निकल जाएगा। थोड़ा कॉमन सेंस भी लगाना चाहिए। हमेशा ऐसा ही नहीं है कि केवल दवाइयाँ ही खाते रहिए और अपने आप को समझ नहीं आ रहा कि हो क्या रहा है ये। नहीं तो आगे चल के क्या होगा, फिर और ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो लगेगा ट्यूबरकुलोसिस तो नहीं हो गया। फिर टीबी की दवाइयाँ शुरू हो जाती, 6 महीना उसमें निकल जाता है। फिर डॉक्टर कहेगा फाइब्रोसिस हो गया है, अब तो आपको ILD हो गया है। फिर लास्ट में आप हमारे पास आते हो सारी चीज़ें जो ख़राब करने के बाद। तो मैं तो कहता हूँ आप शुरू में आ जाइए। जैसे ही रोग कोई भी शुरू होता है, शारीरिक रोग हो, मानसिक हो, जोड़ों का दर्द हो, पेट का हो, नसों का हो, कोई भी, लिवर, किडनी, आपका हार्ट, कोई भी दिक्कत हो, आयुर्वेद एक कंप्लीट मेडिकल साइंस है। तो एक बार जीवा में आइए, आयुर्वेद से जुड़ जाइए, फिर देखिए आप। मैं आपको ये कह सकता हूँ बड़ी आसानी के साथ, क्योंकि जो लोग अभी तक आयुर्वेद से, जीवा से जुड़े हैं, वो अब जुड़े ही हुए हैं। फिर क्योंकि उनको कभी कुछ दिक्कत होती है, सीधा हमारे यहाँ कॉल करते हैं। हमने आपको फैसिलिटीज़ ऐसी दी हैं, आप जो फ़ोन के माध्यम से, हमारी क्लिनिक्स पूरे भारतवर्ष में हैं, पर्सनली वहाँ जा सकते हैं, वीडियो के माध्यम से आ सकते हैं। किसी भी तरह से एक बार जुड़ जाइए आयुर्वेद से। तो अब हमारे साथ जुड़ गए हैं सुमित लुधियाना से। सुमित, बहुत बहुत स्वागत है आपका। सवाल करिए, क्या दिक्कत और क्या परेशानी हो रही है? हेलो, नमस्कार सर। नमस्कार जी, नमस्कार। कैसे हैं आप? सर जी बढ़िया सर। और मेरे चेहरे पे ना पिंपल्स हो जाते हैं सर, अनचाहे पिंपल्स, कभी भी पिंपल्स हो जाते हैं। देखिए पिंपल्स जो होते हैं तो उसके लिए क्या करते हो, उपचार क्या करते हो आप? वैसे तो कोई नॉर्मली होम रेमेडी कर लेता हूँ। देखो होम रेमेडी तो ठीक है, होम रेमेडी तो हम भी बताते हैं आपको, और हम बता भी रहे हैं। पुदीना ले लीजिए, हरा पुदीना, उसको पीस करके उसका पेस्ट लगाइए, या हरा धनिया पीस करके उसका पेस्ट लगाइए, उससे रिलीफ मिलेगा आपको।
लेकिन ये होम रेमेडी जो हम बताते हैं ये रोग का उपचार नहीं है। उपचार कब होगा? जब आपकी जड़ मालूम चलेगी, कौन सा दोष प्रकोपित है, अग्नि की क्या स्थिति है, धातु कैसे हैं, और आपके जो टॉक्सिन्स हैं बॉडी में उनकी क्या स्थिति है, निकल रहे हैं बाहर या अंदर ही कहीं जमा हो गए हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं, यही आयुर्वेदिक चिकित्सा का मेन तरीका है, जिसको हम कहते हैं जीवा आयुनिक प्रोटोकॉल, ATP शॉर्ट में बोलते हैं। कभी भी आप जीवा में कॉल करें, उनको बोलिए ATP में हमें एनरोल करिए, आयुनिक ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल। तब आपको एक प्रॉपर जो है पूरी टीम आपके साथ जुड़ती है। कोर टीम हमारी, स्पेशलिस्ट की टीम भी आपके साथ जुड़ती है। हमारे सुपर स्पेशलिस्ट प्रोग्राम भी उन लोगों के लिए हैं जो बहुत सीरियस क्रॉनिक डिजीज़ से, कैंसर, लिवर सिरोसिस या फिर जो है किडनी फेल्योर, ऐसे रोगों से जो पीड़ित हैं, या पुराने स्किन के रोग, उनके लिए हमारे यहाँ सुपर स्पेशलिस्ट प्रोग्राम भी अवेलेबल है। आप थोड़ा सा जानकारी प्राप्त करें और अपने रोगों का आयुर्वेदिक तरीके से उपचार करें। बहुत खूब डॉक्टर चौहान। और अब हमारे साथ जुड़ गए हैं अभिषेक कानपुर से। अभिषेक, बहुत बहुत स्वागत है। आप भी सवाल करिए, क्या दिक्कत, क्या परेशानी हो रही है? नमस्कार सर। नमस्कार जी। सर आजकल ये हो रहा है कि जैसे मैं अपनी बीएड करता हूँ ना, तो उसके बाद थोड़ा ना ये होने लगता है, हाथ से होने लगते हैं, नीचे नीचे देख पा रहा हूँ जैसे कि ना, और ठीक करवाता हूँ, जैसे लगातार दवा फिर ठीक हो जाता है। जब बीच होती है ना, और इनसे दांत वात उभरने लगते हो। नहीं, क्या होने लगता है, थोड़ा दोबारा बताइए। बीएड क्लीन कर लेते हैं ना जैसे, हाँ जी। दांत होने लगते हैं चेहरे के नीचे, गालों के आसपास ही दांत लगते हैं। अच्छा, तो वहाँ कुछ मतलब खुजली वगैरह होती है? हाँ जी। देखो, कई लोगों को शेविंग क्रीम से एलर्जी होती है, किसी को रेजर से भी एलर्जी होती है, मैंने देखा है इस तरह का। तो एक तो मैं आपको सलाह दूंगा कि शेविंग क्रीम आप यूज़ ना करें, कोई अच्छा नेचुरल सोप ले लीजिए, नीम का साबुन मिलता है हमारे यहाँ जीवा में, वो लगा लीजिए। और दूसरा जो है, आप जब शेव करते हैं तो मेक श्योर जो ब्लेड है आपका वो भी किसी दूसरे का यूज़ किया ना हो। कई बार एक घर में कई लोग ही एक ब्लेड को यूज़ कर रहे होते हैं, वो भी कई बार इसका कारण बनता है। और अंदर की अगर बात करें इंटरनली, तो थोड़ा हम कहते हैं पित्त का प्रकोप इसमें है। पित्त को कम करने के लिए आप आंवले का चूर्ण खाइए, नीम की टैबलेट हमारी बहुत अच्छी है, उसका सेवन करिए। लोकली जो है फिटकरी लगाएं आप, उससे बहुत फ़र्क पड़ेगा। फिटकरी मिलती है, उसको थोड़ा सा पानी में गीला करके उसको आप रगड़िए दाढ़ी बनाने के बाद, तो आपको ये खुजली भी नहीं होगी, एलर्जी भी नहीं होगी, किसी तरह का कोई वहाँ पर जो है दाने वाने, दाग वाग, रैशेज़ वगैरह नहीं निकलेंगे बिल्कुल। लेकिन जैसा मैंने बार बार समझाया है आपको कि यदि आपको किसी तरह की कोई ऐसी प्रॉब्लम होती है, और कोई भी शरीर में, आपके जो है माइंड में भी अगर कोई किसी तरह का जो विकार होता है, तो उसके लिए हमारे आयुर्वेदिक डॉक्टर्स हैं, उनसे बात ज़रूर करिए। बात करने में कोई ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं है, एक फ़ोन कॉल करनी है, हमारे वहाँ नंबर लिखवाना है, फिर हमारी तरफ से ही कॉल आएगा, हम अपने खर्चे पर ही आपसे बात करते हैं, आपको चिंता नहीं करनी है। लेकिन नंबर आप ज़रूर अपना लिखवा दीजिए वहाँ पर। हमें पता है आप सेहत के नंबर 8860104040 पर कॉल कर रहे हैं, लेकिन वक्त एक छोटे से ब्रेक का है। ब्रेक के बाद आपका इंतजार खत्म करेंगे और डॉक्टर चौहान सीधे आपकी सेहत से जुड़े सवालों के जवाब देंगे। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। आप देखते रहिए, आप देख रहे हैं संजीवनी। आज सेहत का नंबर 8860104040 आप मिलाएंगे तो सीधे डॉक्टर चौहान से अपनी सेहत की बात कर पाएंगे। तो देर ना करें और सेहत के नंबर पर फौरन फोन करें। सेहत का नंबर हमारी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहा है। अब हमारे साथ एक कॉलर जुड़ गए हैं सुजल हरियाणा से। आइए उनका स्वागत करते हैं। बहुत बहुत स्वागत सुजल आपका। क्या दिक्कत हो रही है, सवाल करिए। हेलो, नमस्कार सर। जी नमस्कार सर। मेरे ना जोड़ों में बहुत ज्यादा दर्द रहता है। देखो, दर्द तो रहता है, लेकिन उसका कोई चेकअप वगैरह कराया है, कोई एक्सरे वगैरह है नहीं आपने? जी, एक बार एक्सरे करवाया था। क्या बताया डॉक्टर ने? डॉक्टर ने दवाई दी थी, उसके बाद भी कोई रिलीफ नहीं हो रहा है। देखो, दवाई खाने से नहीं होगा, पहले समझना है कि दर्द क्यों होता है। आजकल तो यंग एज में मैं देख रहा हूँ लोगों को घुटनों में दर्द, कमर में दर्द, गर्दन में दर्द बहुत कॉमन हो गया है। उसका नंबर एक कारण जो हमने देखा है, हम काफ़ी रिसर्च करते हैं, बहुत पूरे भारत के लेवल पर हम लोगों से जुड़े हुए हैं, तो हमने एक देखा कि आजकल लोगों ने तेल वगैरह लगाना बिल्कुल बंद कर दिया है। बॉडी में तेल नहीं लगाते हैं, जोड़ों में भी नहीं लगाते, शरीर में भी नहीं लगाते। तो एक तो मैं बार बार आपको ये कहता हूँ कि आपको पूरी बॉडी में तिल के तेल से मालिश तो हफ्ते में एक आध बार तो अवश्य करनी चाहिए। ज़्यादा भी कर सकते हैं, रोज़ भी कर सकते हैं। आयुर्वेद में तो लिखा है नित्य प्रति भी आप अभ्यंगम कर सकते हैं, यानी कि मालिश कर सकते हैं। दूसरा जो है आपको ध्यान रखना है कि खाने में रूखी सूखी चीज़ें, बहुत ठंडी चीज़ें, चिल्ड चीज़ें, जिनको हम कहते हैं बायबादी वाली चीज़ें, वायु का प्रकोप जो करती हैं,
उसका सेवन नहीं करना है। और तीसरी चीज़ है, जीवा के डॉक्टर से एक बार संपर्क करिए, बहुत जल्दी आपको रिलीफ मिलेगा। जोड़ों के लिए भी हमारा विशेष प्रोटोकॉल है, जॉइंट ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल, JTP। ये शब्द याद कर लो, जब भी कॉल करें उनको बोलना JTP में हमें बात करा दीजिए, डॉक्टर आपको डिटेल में समझाएंगे। 3-4 लोग आपके साथ 4 महीने तक काम करते हैं, उसी में आपको बहुत रिलीफ मिल जाता है, कोई घबराने की बात नहीं। और अगर ज़्यादा क्रोनिक, जो अगर कोई भी मस्कुलोस्केलेटल न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, आपको नसों की प्रॉब्लम है, नसें कमज़ोर हो गई हैं, मोटर न्यूरॉन डिजीज़ और बहुत लंबी लिस्ट होती है, तो फिर आप जीवाग्राम आ जाइए एक बार। और आपको ये जानकर अच्छा लगेगा कि जिन लोगों के पास मेडिकल इंश्योरेंस अवेलेबल है वो अब जीवाग्राम में आकर के उपचार अपना करा सकते हैं अपनी इंश्योरेंस पॉलिसी के तहत। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर चौहान आपका। आज भी हमारे दर्शकों को बहुत कुछ आपने बताया है जिससे उनके जीवन में जरूर से बदलाव आएगा और समस्या कम होगी। थैंक यू। तो सेहत बनानी है तो सेहत का नंबर भी मिलाना पड़ेगा, तो सब जल्दी से सेहत का नंबर मिलाइए और अपनी कॉल रजिस्टर कराइए। जीवा सेहत का नंबर है 8860104040। अगर सेहत से जुड़े आपके सवाल हैं तो ईमेल करें। जीवा की ईमेल आईडी है info@jiva.com। आप फेसबुक के जरिए भी जीवा से जुड़ सकते हैं। जीवा की फेसबुक आईडी है www.facebook.com/जीवा आयुर्वेदा। और यूट्यूब पर जीवा शोज देखना बिल्कुल ना भूलें और आज ही जीवा का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें जो है www.youtube.com/जीवा आयुर्वेदा। सेहतमंद रहने के लिए आयुर्वेद से जुड़ना, अच्छा खाना, अच्छा सोचना और हर रोज संजीवनी देखना बेहद जरूरी है। कल फिर होगी सेहत की बात डॉक्टर चौहान के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।